क्या आपने कभी सुना है बाइक चलते वक्त साइलेंसर से वो पॉप पॉप की आवाज क्यों आती है? असल में यह आवाज तब बनती है जब इंजन में जल न पाया फ्यूल एग्जॉस्ट पाइप में पहुंचकर अचानक जल जाता है। इसे कहते हैं बैकफायर या आफ्टरबर्न। ये तब होता है जब फ्यूल एयर मिक्सचर थोड़ा ज्यादा रिच हो, स्पार्क थोड़ा देर से हो या राइडर अचानक थ्रॉटल छोड़ दे, जिससे अधजला फ्यूल पाइप में पहुंच जाता है। वहां गर्म गैसें उसे इंस्टेंट जला देती हैं और ये छोटी सी एक्सप्लोजन जैसी पॉप आवाज पैदा होती है। यानी ये आवाज बाइक की अंदरूनी कंबस्टन की छोटी मस्ती है।